एक बार की बात है, एक आदमी रास्ते से जा रहा था और उसने एक विशाल हाथी तो देखा जो एक छोटी सी रस्सी से बंधा हुआ है। और वो शौक हो गया कि एक हाथी, इतना विशाल हाथी, कोशिश भी नहीं कर रहा है उस रस्सी को तोड़ने की। और जब वो उसके ट्रेनर के पास गया और उसने पूछा कि भाई ये क्यों नहीं तोड़ रहा है छोटी सी रस्सी, तो उसके ट्रेनर ने बताया जब ये छोटा था इसने बहुत मेहनत की तोड़ने की, तभी भी नहीं तोड़ पाया, और अभी इतना बड़ा हो चुका है और इसे विश्वास है कि मैं कितनी भी कोशिश कर लूँ ये रस्सी तभी नहीं टूटने वाली, इसलिए वो कोशिश नहीं कर रहा है।